दोस्तों आज आपका स्वागत है। और पता है मेरे चाचा जी एक गाड़ी दे आए, ठीक है ना। और पता है मैं उसको ना पुलिस स्टेशन में छोड़ी थी। पुलिस स्टेशन में बंद कर दिया मेरे चाचा जी को। और मैं पुलिस वाले से बात कर रही हूँ, कुछ जवाब नहीं दिया। अब पता नहीं ये गाड़ी कहाँ से आई या तो वहाँ से आई। अब मुझे पता तो नहीं इसका लोकेशन, पता नहीं कहाँ से आई। तो दोस्तों ये पता है एक मुझे लग रहा है कि ये हो जाए गाड़ी, लेकिन ना बहुत अच्छी कार चलती है। मैंने पहले जब मैंने गेम स्टार्ट किया था ना, तो आपको पता है दोस्तों, मैंने चाचा जी से पूछा कि चाचा जी ये अब गाड़ी आप पर। तो दोस्तों मेरे चाचा जी से पूछा तो उन्होंने जवाब दे दिया, बेटा मैं आपको बता ये खरीद के लाया था ये गाड़ी, या मैं पता इसको जंगल से उठा के लाया था। तो ये बोला मेरे दादा, मतलब कि मेरे चाचा जी ने। अभी उनको मैं जेल छोड़ाया। लेकिन पता है दोस्तों ये गाड़ी बहुत अच्छी चलती गई, हॉरर कार तो नहीं है। पता नहीं कहाँ पे खरीदी, चलो मैं जंगल जाके देखता हूँ कि कहाँ पे खरीदी। अब ये जंगल जाके मिलता है दोस्तों, ठीक है ना। ओके गाइस हम जंगल पहुँच चुके हैं। अब चलो इसके अंदर जाके देखते हैं कि इसके अंदर क्या है, कहाँ पे खड़ी थी। कहीं उस घर से तो नहीं आए, चलो उस घर में जाके देखते हैं। क्योंकि ये घर पे मेरा पहले से भी देख चुका हूँ, कहीं हॉरर गाड़ी तो नहीं जो इस घर में खड़ी थी पहली बार। चलो इसको पार करके मैं देखता हूँ कि इसके अंदर क्या है, ऐसा कुछ। वही रात होने दो, चलो रात होने देते हैं। अभी तो पहली बार रात थी, अब दूसरी बार देखते हैं गाड़ी कहाँ पे मिलती है मुझे। चलो तो गाड़ी को मैं लेके जाता हूँ अपने घर सीधा। अब मैं इसको गैरेज में पार्क करूँगा, फिर देखते हैं कहाँ पे गायब होती है। आज दोस्तों देखते हैं। आपसे घर में इनके दोस्तों, ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ मैं आपसे घर पे लेके, ठीक है ना। चलो तो दोस्तों अभी हम घर पहुँच चुके हैं। अब ये रात होएगी सीधा, फिर मैं इसको गैस पे पार्क करता हूँ। रात को वैसे भी बारिश होती है। चलो इसको गैस पे पार्क करता हूँ, देखते हैं कहाँ पे जाती है सीधा। मैंने पार्क कर दी गाड़ी को। बस दोस्तों कल भी मैं एक गाड़ी लाया था, और पता है मैंने उसका जब मैं उसको गैरेज में घुसा रहा था ना, मतलब कि पार्क कर रहा था गैरेज में, तो बड़े दोस्तों मैंने क्या देखा, क्यों वो गैरेज फुल दिखा रहा था। तो मैंने फिर तो मैंने सोचा कि थोड़ा रेलवे स्टेशन में घूम लेता हूँ। तो मैंने एक बंदे को मारा, फिर पुलिस मेरे पीछे, मुझे मज़ा आया था, मैं घंटे मार रहा था। तो दोस्तों अभी गए हम तो टीवी देखते हैं, अभी देखते हैं रात हो रही है कि नहीं। जल्दी रात होएगी ना मैं अरे दोस्त तो सॉरी दोस्तों, मैंने वो गलत टाइम पे स्टॉप किया था, मैंने रिकॉर्डिंग को, वीडियो को स्टॉप किया था मैंने। तो दोस्तों अभी देखते हैं कि रात होती है कि नहीं, फिर हम सीधा चलेंगे अंदर। फिर थोड़ी देर रहेंगे, टीवी देखेंगे हम लोग, उसके बाद सीधा देखते हैं गाड़ी कहाँ पे जाती है। या तो ये गाड़ी दादाजी खरीद के आए, या तो ये पता है जो भूतिया गाड़ी है। चलो ये देखते हैं, इसका सवाल देखते हैं रात कब होती है। जो जब तक मैं जिम कर लेता हूँ, देखते हैं रात कब होती है, फिर मैं आके देखूंगा, ठीक है ना दोस्तों। आ जाओ जिम करते थोड़ा, फिर मैं बाहर जाके देखूंगा। तो दोस्तों आगे जिम करके बाद मिलते। तो दोस्तों जिम हो गई है मेरी, अब चलते सीधा बाहर, देखते रात होती है कि नहीं, पता नहीं कब होगी। चलो दोस्तों मैं चीट को ही ट्राई कर लेता हूँ, मैं आपसे ट्राई करके मिलता हूँ, क्योंकि हेल्प भी आ सकती है। तो ओके दोस्तों मैंने चीट को ट्राई कर लिया। अब चलो चलते घर के अंदर और थोड़ा टीवी देखते हैं। एक सेकंड, ये दादाजी घर कैसे आ गए? दोस्तों मैंने दादाजी को, मतलब कि मैं चाचा जी को मैंने जेल में ही छोड़ा था, और मैंने चाचा जी ये आ गए सीधा घर में, मुझे पता भी नहीं चला। तो दोस्तों आज थोड़ी टीवी देखते ओ एक सेकंड, हमें तो गाड़ी देखनी है ना दोस्तों। आज देखते हैं कि खुद जाती है कि नहीं। मैंने गेट खोला, छुप के देख रहा हूँ मैं, ये गाड़ी सही समझ पड़ी है, देखते हो क्या करती है ये गाड़ी। मैं छुप के देख रहा हूँ, एक सेकंड रुक जाओ, मैं छुप के देख तो दरवाजे के पीछे वो गाड़ी चलती है क्या? नहीं दोस्तों यार ये गाड़ी तो नहीं चल रही। तो दोस्तों
ये मेरे चाचा जी ये गाड़ी मेरे खरीद के आए थे। तो दोस्तों अभी हम इस वीडियो को इधर ही एंड करते, तब तक के लिए बाय बाय।